पूरा धंस गया है। ये देखो ट्रैक्टर अर्जुन 555, टायर देखो कितने कितने धंसे हुए हैं। अभी इसको निकाला जाएगा। ये सारे ट्रैक्टर हैं यहाँ पे, अभी निकालते हैं। वीडियो में बने रहो, अभी दिखाएंगे। देखो पूरा धंस गया, पूरा दलदल में बहुत ज़्यादा ही धंस गया है। ये देखो आधा ट्रैक्टर तो इसके अंदर बैठ गया है। तो दोस्तों वीडियो में बने हो तो बने रहना, और जो भाई नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए भाई। तो हम आपको इस तरह की बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो दिखाते रहेंगे। हौसला बढ़ाते रहिए आप लोग, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार जो है लाइक भी कर देना। अभी निकलने जा रहा है, अभी आप लोग वीडियो में बने रहो। ये देखो देखो किस तरह निकालते हैं। सैला निकाल रहा है।